गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बेटा, असी लास्ट वीक कविता कीती सी माता गुजी जी किदी लिखी हुई है, नल नाल नूरपुरी दी। ठीक है, ये राइटर दे बारे आपां करना है हले। ठीक है, कविता आपां रीड भी कर लिए, वन मार्क्स क्वेश्चन भी कर लिए, लॉन्ग क्वेश्चन करांगे ते राइटर दे बारे, ते उस तो बाद असीं मुहावरे करांगे, सस्सा भाग। ठीक है, टेस्ट भी है थोड़ा चैप्टर का ते सस्सा भाग मुहावरे का। माता गुजी जी चैप्टर दे विच असीं की पढ़िया, किस चैप्टर दे विच माता गुजी जी ने, माता गुजरी जी कौन सन, छोटे साहबजादिया की दादी जी सन, गुरु तेग बहादुर जी कौन सन, गुरु तेग बहादुर जी की पत्नी, तो गुरु गोबिंद सिंह जी की माँ सन। तुम्हें पता होना चाहिए। ठीक है, इन्हों का रिश्ता, ठीक है, किहड़ा किहड़ा बच्चों, बच्चों के की सन, दादी जी छोटे साहबजादिया के, गुरु तेग बहादुर जी दे कौन सन, पत्नी सन, गुरु गोबिंद सिंह जी की माँ सन, तो छोटे साहबजादे जुझार, छोटे साहबजादे जुझार सिंह ते फतेह सिंह दे नाल एव ठंडे बुर दे विच रहे सन। इस कविता दे विच कवि ने छोटे साहबजादियां दी शहीदी तो बाद जो उन्हां नूं सरहंद दी दीवार दे विच जिंदा ही चिन्ह दिता गया, उन्हां दे दुख नूं, उन्हां दी तकलीफ नूं, विछोड़े नूं घोड़ियां गा के प्रगट किया है कि मौत तो एक दिन पहला ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਲੇ ਚਿਨਵਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁਪਨਾ ਆਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਸੁਪਨੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਲੜਿਆ ਸੀ, ਹੋਣੀ। ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਨੇ ਲੜਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਨਾਲ, ਹੋਣੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਲੜਾਈ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੀਰੇ ਵਰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤ ਹੈ, ਚੰਦਾ ਵਰਗੇ ਤੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਮਕ ਨੂੰ ਲੁਕੋ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਟ ਉੱਤੇ ਇੱਟ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਮਕ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਲੁਕੋ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਉੱਠੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗਲੇ ਨਾਲ ਲਗਾ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਦੋਂ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਸਨ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਤੇ ਪਿੰਡਿਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਰ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਲੋਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਵੰਡਾਂਗੀ। ਤੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੁੱਟ ਕੇ ਮਿਲਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਜੱਫੀ ਪਾਉਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਯਾਦ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀਨਾ ਚੀਰ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ ਕਿੰਨੇ ਬੇਤਾਬ ਸਨ। ਭਾਵ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵਿਛੋੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਲਈ ਅਸਹਿਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੀਆਂ ਆਂਦਰਾਂ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਵੀ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਕਵੀ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੰਨ ਨਾਲ ਨੂਰਪ੍ਰੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਕਵੀ ਸਨ, ਰਾਈਟਰ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ, ਨੰਨ ਲਾਲ ਨੂਰਪ੍ਰੀ ਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲਾਇਲਪੁਰ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਲਾਇਲਪੁਰ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲਾਇਲਪੁਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਲਾਇਲਪੁਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਸੀ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਬਿਤਾਇਆ, ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਕਿੱਥੇ ਬਿਤਾਇਆ ਸੀ, ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਾਡਲ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮਾਡਲ ਹਾਊਸ ਹੈਗਾ ਨਾ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਮਾਡਲ ਹਾਊਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਿਤਾਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕੀ ਰਚਿਆ, ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਰਚਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਲੋਕ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ, ਲੋਕ ਕਾਵ ਦੀ। ਕਾਵ ਮਤਲਬ ਕਵਿਤਾਵਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ ਕਾਵ ਦੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੀਤ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗੀਤ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੋਏ ਹਨ, ਤੁਸੀਂ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਨੂੰ ਸਰਚ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਵੀ ਬੇਟਾ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਗੀਤ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੋਏ ਹੈ, ਫਸਟ ਹੈ ਉੱਡ ਜਾ ਭੋਲੇ ਪੰਛੀਆਂ ਵੇ, ਇੱਥੋਂ ਉੱਡ ਜਾ ਭੋਲੇ ਪੰਛੀਆਂ ਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਦੇ ਨੇਮ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗੀਤ ਹੈ ਫੇਮਸ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਰੱਖੋ ਨੀ ਇਹ ਕਲਗੀ ਜੁਝਾਰ ਦੀ, ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਰੱਖੋ ਨੀ ਇਹ ਕਲਗੀ
जुझार दी, भाव कि इस गीत दे विच उन्होंने छोटे साहबजादियां दे बारे दसिया है। थर्ड है कानू में पिपला खड़ खड़ लाईवा, कानू वे कानू में पिपला खड़खड़ लाइया, कानू में पिपला खड़खड़ लाइया, ये उन्होंने गीत जिहड़े सी काफी मशहूर होए। ते उन्होंने गीत जिहड़े केड़ी किताब विच दर्ज हन, उन्होंने गीत केड़ी किताब विच दर्ज हन, बुक का नाम की है पंजाब बोलिया। बुक का की नेम है जिहड़े किताब दे विच उन्होंने गीत दर्ज हन, बुक का की नेम है जिस किताब दे विच उन्होंने बहुत सारे गीत दर्ज हन, की नाम है बुक का पंजाब बोलिया। इस किताब दे विच उन्होंने जिहड़े की हन गीत दर्ज हन, पंजाब बोलिया किताब दे विच उन्होंने गीत की हन दर्ज हन। ते उन्होंने अपना अखीला समा गरीबी च बिताया, ते 1966 ईस्वी विच के मौत कदों हुई 1966 ईस्वी विच अखीला समा उन्होंने गरीबी दे विच ही बिताया। क्लियर है। नाना नूरपुरी का जन्म कित्थे होया, पाकिस्तान लायलपुर विच, ते ज्यादा समा कित्थे रहे, जलंधर दे मॉडल हाउस दे विच। उन्होंने बहुत सारी रचनावां लोक काव्य ही रचे, उन्होंने लिखे हुए गीत केड़े केड़े प्रसिद्ध होए है, इथों ऊर्जा भोले पंछियां वे फर्स्ट है, सैकेंड चुम चुम रखो नी कलगी जुझार दी, थर्ड है कानू में पिपला खड़खड़ लाइया, ये उन्होंने जिहड़े गीत है बहुत फेमस होया है। ते ज्यादातर उन्होंने गीत केड़ी बुक दे विच दर्ज है, किताब का की नाम है पंजाब बोलिया। ते अखीला समा उन्होंने गरीबी च बिताया, ते मौत कदों हुई 1966 दे विच। क्लीयर बेटा सारे नूं राइटर दे बारे। क्वेश्चन दे आंसर दे बेटा वन मास, माता गुजरी जी की किस नाल लड़ाई हुई सी? यस रेज योर हैंड। माता गुजरी जी की किस नाल लड़ाई हुई सी? माता गुजरी जी किस नाल लड़े सन? यस जी है बेटा। हां जी जी है बेटा। माता गुजरी जी होनी नाल लड़े सन। हाँ, किस नाल? होनी। सेकंड क्वेश्चन, माता गुजरी जी नूं सुपना या सुपने विच होनी किस समय आई? माता जी नूं जिहड़ा सुपना सी किस समय आया सी, या माता गुजरी जी किस समय अपने पोतिया दियां जां घोड़ियां दे पोतिया दे दुख नूं घोड़ियां गा के प्रगट कर रहे सन, किस समय किहड़ा समा सी? माता गुजरी जी अपने पोतिया दे विछोड़े दे दुख नूं किस समय गा रहे सन? हांजी बेटा, किस समय गा रहे सन? फर्स्ट लाइन दे विच ही आंसर है बेटा, फर्स्ट लाइन दे विच ही है। होली जी आ। हांजी तनवीन बेटा। मैम अद्धी रात नूं। हां, अद्धी रात दे किस समय गा रहे सन घोड़ियां? अद्धी रात फर्स्ट लाइन दे विच ही है बेटा। माता गुजरी जी अपने बच्चियां दे दुख दे विच जिहड़ा विछोड़े दे दुख नूं किस समय गा रहे सन? अद्धी रात। देखो लाइन पढ़ी ना, अद्धी राती मां बैठी घोड़ियां चंदा दियां गावे, मतलब किस कहो कदों केड़ा समा सी? अद्धी रात दा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बोलो। हाँ, माता गुजरी जी, माता गुजरी जी दे छोटे छोटे साहबजादे नाम लिखो। माता गुजरी जी दे छोटे पोतरिया दे या छोटे साहबजादिया दे नाम लिखो। तनवीन बेटा। हाँ जी बेटा। बाबा जोरावर सिंह जी ते बाबा फतेह सिंह जी। अच्छा, केड़ी लड़ाई में शहीद होए सन? केड़ी लड़ाई? सॉरी, कित्थे शहीद किया गया सी? शहीद कित्थे किया गया सी? सरहंद विच। ठीक है, यस, सरहंद विच। ते वड्डे साहबजादियां नूं गुशान, वड्डे साहबजादे नूं किद्दां शहीद किया गया बेटा? मैम चमकौर दी लड़ाई विच। हां, वड्डे साहबजादे केड़ी लड़ाई विच शहीद होए सन? चमकौर साहब दी लड़ाई दे विच
शहीद होए सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे साहबजादे दे दादा जी कौन सन? दादा जी चितन्या। हाँ जी बेटा चितन्या अनम्यूट। दादा जी कौन सन बेटा इन्हां दे? दादा जी नाम गुरु अर्जन देव जी। नहीं, अच्छा पिता जी दास फिर कौन सन? पिता जी कौन सन? पिता जी पता बेटा? नो, चलो कोई गल नहीं बेटा। यस केशव। हाँ जी बेटा केशव, केशव पुत्र। हाँ जी बेटा। यस मैम। दादा जी पता मैम उन्हें? दादा जी का नाम गुरु तेग बहादुर जी, ते उन्हें पिता जी का नाम गुरु गोबिंद सिंह। वेरी गुड। अच्छा गुरु तेग बहादुर जी केड़े गुरु सन पता बेटा? नौवें गुरु सन। वेरी गुड। ते गुरु गोबिंद सिंह जी? गुरु गोबिंद सिंह जी दसवें गुरु। वेरी गुड, वेरी गुड बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता गुजी जी कविता विच केहो जे भाव प्रकट किए गए हैं? केहो जे भाव, केहो जे भाव नु लैके कविता प्रकट की गई है? ये जानवी बेटा, जानवी। हाँ जी बेटा। मैम इस कविता विच दुख दे भाव प्रकट किए गए हैं? दुख ते उदासी वाले, ठीक है, दुख ते उदासी वाले भाव जिहड़े की है प्रगट किए गए हैं। वेरी गुड। नेक्स्ट है, नंद लाल नूरपुरी जिहड़ी कवितावां है वह केड़ी किताब विच दर्ज हैं? नंद लाल नूरपुरी जिहड़ी कवितावां है वह केड़ी किताब विच दर्ज हैं, केड़ी बुक दे विच? नवनीत। हाँ बेटा नवनीत, पंजाब बोलिया। हाँ केड़ी किताब है अपने आपा किता है? पंजाब बोलिया। नेक्स्ट है, ओदरे हुए शब्द का की अर्थ है? एक शब्द लिख दिया बेटा इतने, मैं ओदा मीनिंग दसदा। ओदरे हुए, ओदरे हुए शब्द का की अर्थ है? तनवीर। हाँ जी तनवीर बेटा। मैम उदास होए। हाँ उदास होए, ये उदास नहीं अपन कह सकते हैं, सहमे होए, डरे हुए, सहमे या डरे हुए लिख लो, सहमे या डरे हुए। और लाइन अपन पढ़ी सी ना बेटा, सुनो, निके निके ओदरे होए किन्नू होणगे दर्द सुणांदे, भाव कि जिहड़े पहले ही बड़े डरे हुए सन, सहमे हुए सन, वो अपना दर्द किसनू सुणांदे होणगे? किन्ने कहा सी? माता गुजी जी ने, कदों उहनां दे मरण तों बाद। नैक्सट है, ढिड दा सेक शब्द दा की अर्थ है? ढिड दा सेक, ढिड दा सेक इहदा की मीनिंग है? हाँ जी केशव। यस केशव बेटा, केशव चितन्या, चितन्या। यस जानवी बेटा, जानवी। हम टीडा से एक तो अर्थ है मां दा प्यार। हाँ मां दा प्यार या आंद्रा दा साख भी कह सकते हैं, मां दा प्यार भी लिख लो ते आंद्रा दा सा, ठीक है, आंद्रा दा सा दोनों शब्द ठीक है, ठीक है। हाँ इस कविता दे विच माता गुजी जी बच्चा दे विछोड़े नू की गा के प्रगट कर रहे हैं? रिपीट करिए क्वेश्चन, इस कविता दे विच माता गुजी जी बच्चा दे विछोड़े नू की गा के प्रगट कर रहे हैं? अंशिया, अंशिया। इस कविता विच माता गुजरी जी अपने विछोड़े नू कोड़ियां गा के प्रगट कर रहे हैं। विछोड़े नू की गा के प्रगट कर रहे हैं? कोड़ियां गा के, ठीक है, क्लियर है? वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा, मैं अपनी फियर नोटबुक ते कलना, ठीक है। केंद्रीय भाव कोई सुनाएगा बेटा मेनू दा? केंद्रीय भाव चैतन्य बोल, केंद्रीय भाव
यस गुरशाद माता गुजरी जी कविता नंद लाल नूरपुर जी बहुत ही वधिया रचना है इस विच कवि माता गुजरी जी नु सरहंद विच विखे नीहां विच चिन्ने के शहीद किते छोटे साहिबजादे दर्द पिन विछोड़े दा सोग नु घोड़ियां गा के प्रगट करदे होए दर्शाया गया है ओह कह रहे हन कि उन्हां दे अपनी अखां दे तारे दी रोशनी दिखाई नहीं दे रही अते उन्हां दे विछोड़े नु सहन उन्हां लई बड़ा सहना बड़ा औखा ही हो रहा है माता जी नु अद्धी राती सुपने भी आंदे हन कि उन्हां दी लड़ाई हुणी नाल हो रही है ते ओह अगले ही दिन छोटे साहिबजादियां नू हुण नगर नहीं मिल सकदी है ते ओह छोटे साहिबजादे बड़ी ही जल्दी अपने दादा जी श्री गुरु तेग बहादुर जी नू मिलन जा रहे हन वेरी गुड हां जी वेरी गुड चल सुन लो बेटा माता गुजरी जी कविता नंद लाल नूरपुर दी लिखी है इस कविता दे विच कवि ने छोटे साहिबजादियां दी शहीदी दे दुख नू माता गुजरी जी राही घोड़ियां गा के पढ़ कीता है भाव कि इस कविता दे विच माता गुजरी जी ने छोटे साहिबजादियां दे दुख नू की गा के पढ़ कीता है घोड़ियां गा के पढ़ कीता है छोटे साहिबजादियां नू ठंडे बुरज विच रखा गया उन्होंने बहुत ज्यादा तसीहे दिते गए तीसरे दिन ठीक है उन्होंने सरहद की दीवार दे जिंदा ही चिनवा दिता गया एक दिन पहला ही माता गुजरी जी नू सुपना आया कोनी आके लड़ पई उन्हें की किया कि मैं तेरे हीरे वर्गे चंदा वर्गे जो तेरे पुत है उन्हें जी चमक है इट नुते इट रख के लुका देना है ते माता गुजरी लड़ पे ते अपने बच्चों नू गले नाल लगा लिया उन्होंने कहा कि मैं इस बार अपने बच्चों की लोहड़ी वंडागी बच्चे भी उन्होंने कह रहे सन कि माता जी इस बार असी अपने पिता गुरु गोबिंद सिंह जी ने जरूर मिलना है उन्होंने बहुत प्यार करते सन उन्होंने गल्ला उन्होंने याद आ रही सन कि छोटे छोटे बाल ठीक है किनू अपना दुख सुनाउणगे इस प्रकार इस कविता दे विच छोटे साहिबजादे शहीदी नू पेश किया गया है दसिया गया कि किस तरह छोटे साहिबजादे रे देश धर्म ते कौम की खातर हसदे हसदे अपनी जाना कुर्बान कर दिया क्लीयर है चाहे केंद्रीय भाव आ जाए चाहे कविता दे विच आए विचार प्रगट करो आ जाए कोई भी क्वेश्चन आ जाए लो तुसी यही वाला आंसर लिखना है इस टाइम ओके क्लीयर बेटा सबनू चैप्टर पूरा क्लीयर बेटा हम मुहावरे करते हैं सस्सा पा ग्रामर बुक खोलो बेटा अपनी नहीं बोला मुहावरे सस्सा पा मुहावरे का मीनिंग दसिया ना मुहावरा कुछ शब्दों का समूह होंदा है जिदे शाब्दिक अर्थ कुछ होर होंदे हन ते भाव अर्थ कुछ होर ते मुहावरे बेटा अच्छी तरह पढ़ने लास्ट टाइम भी तुहाडे काफ़ी बच्चों मुहावरे का मीनिंग ही नहीं पता सी क्योंकि सिर्फ तुहानूं मीनिंग ही नहीं आना मुहावरे का अर्थ दस के उहदा मुहावरा भी पुछना इस करके दोनों ध्यान नाल सुनना क्वेश्चन भी ध्यान नाल सुनना ते उहदे मीनिंग नूं भी ते सेंटेंस बनाना भी आना चाहिए एक तुहानूं एग्जाम च आएगा मुहावरा पूरा करो मुहावरे का अर्थ दसो अर्थ का मुहावरा इस करके ध्यान नाल सुनोगे क्वेश्चन भी ध्यान नाल सुनोगे मुहावरा कि मीनिंग की है ता ही तुसीं बेटा कर सकोगे क्लास टाइम काफ़ी बच्चों के बेटा इसमें मिसटेक से घट मार्क्स आए थे ग्रामर चो ओके फर्स्ट है लिखने भी है बेटा पिया नोटबुक से मुहावरे सक लाने मतलब अपना मतलब कढ़ना सक लाने अपना मतलब कढ़ना सक लाने अपना मतलब कढ़ना अजकल दे समय दे विच हर इंसान अपना ही सक लाउंदा है ठीक है अपना ही मतलब पूरा करदा ना अजकल दे समय दे विच की है हर इंसान अपना ही सक लाउंदा है भाव कि अपना ही मतलब कढ़दा है जदों मतलब निकल जांदा है ते दूसरे नूं पुछदा भी नहीं है सेकिंड है सप्पां नूं दुध पियाउणा दुध पियाउणा सप्पां नूं स्नेह सप्पां नूं दुध पियाउणा पूरा मुहावरा ध्यान ना सुनो क्योंकि मुहावरा पूरा करना भी आना है सप्पा नू डैश ठीक है सप्पा नू दूध पियाना मतलब दुश्मन दी मदद करनी सप्प नू आपां कहिंदे जहर सप्प की हुंदा जहरीला हुंदा है दुश्मन दी मदद करनी सप्पा नू दूध पियाना दुश्मन दी मदद करनी ठीक है
पाकिस्तानी, ठीक है, पाकिस्तानियों की मदद करना या पाकिस्तानी जिहड़े सैनिक साडे देश नूं बर्बाद कर रहे हैं उन्हां दी मदद करना सप्पां नूं दुध पियाण दे बराबर है। जां जो इंसान साडे नाल धोखा करदा है, जो इंसान साडे नाल धोखा करदा है उसकी मदद करना सप्पां नूं दुध पियाण दे बराबर है। नैक्सट है साह सुकना, ये आपां काफ़ी बारी कर चुके हाँ, साह सुकना डर जाना, सिक्स सैवन तो करते आ रहे हो, साह सुकना डर जाना, जो भी अपने सामने अचानक सप्प नू देखा तो मेरा साह सुक गया। नैक्सट है साह सत मुक जाना, साह सत मुक जाना, हुण मुहावरा पूरा करना भी आना, साह सत डैश मुक जाना, साह सत मुक जाना मतलब बेचैन होना, साह सत मुक जाना बेचैन होना, साह सत मुक जाना बेचैन होना। ये कई बार जो साडे घर दे विच अचानक आपां किसे दुर्घटना की खबर सुनते हाँ, एक्सीडेंट की खबर सुनते हाँ तो साडा साह सत ही सुक जाता है, असीं बहुत ज़्यादा कि घबरा जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं कि परमात्मा उन्हें कुछ करी ना, उसकी जान बचा ली है ना। जो आप अचानक किसी फोन पर आप सुनते हैं कि साढ़े किसी करीबी रिश्तेदार का एक्सीडेंट हो गया है तो आप फोन सुनते सारे की होंगे साह सत मुक जाता साडा, ठीक है, असं बड़े बेचैन हो जाते कि परमात्मा यही अरदास करते हैं उस इंसान को कुछ करी ना वो ठीक ठाक ही हो, साह सत मुक जाना बेचैन हो जा, ठीक है। इकलौते पुत्र की दुर्घटना की खबर सुन के, इकलौते पुत्र की दुर्घटना की खबर सुन के मेरा तो साह सत ही मुक गया। नैक्सट है शर्म नाल पानी पानी होना, यह भी आप कितनी बारी कर चुके हैं, शर्म नाल पानी पानी होना, शर्मिंदा होना, शर्म नाल पानी पानी होना, शर्मिंदा होना, कि सानू कोई अजिहा काम नहीं करना चाहिए जिस नाल सानू शर्म नाल पानी पानी होना पवे। नैक्सट है साह विच साह आना, साह विच साह आना किसी मुसीबत विचों निकलना, साह विच साह आना किसी मुसीबत विचों निकलना, साह विच साह आना किसी मुसीबत विचों निकलना। नैक्सट है साखी भरनी, साखी ससे नू करना खखे नू बिहारी, साखी भरनी गवाही देनी, साखी भरनी गवाही देनी, साखी भरनी गवाही देनी, कदे भी सानू झूठे आदमी की साखी नहीं भरनी चाहिए, कदे भी सानू झूठे आदमी की साखी नहीं भरनी चाहिए। नैक्सट है सिर फेरना, सिर फेरना मतलब आप कहते ना ना करनी, सिर फेरना ना करनी, सिर फेरना ना करनी, जो भी मैं अपने दोस्त को कोई भी चीज मंगना हाँ वह हमेशा मैं सिर फेर दिता है। नैक्सट है सिक्का जमना, सिक्का जमना मतलब प्रसिद्धि हासिल होना, प्रसिद्धि मिलनी, सिक्का जमना प्रसिद्धि मिलनी, फेमस होना, प्रसिद्धि हासिल होना, बेटा मैं सुनने भी है बाद में थोड़े को, सिक्का जमना प्रसिद्धि मिलनी, फेमस होना, ठीक है। जदों कोई इंसान पढ़ लिख के एक चंगी नौकरी से लग जाता है उसका सिक्का जम जाता है। नैक्सट है सिर चढ़ना, सिर चढ़ना मच्छरना, एक होंगे सिरे चाड़ना, यह ध्यान रखना, एक होंगे सिर चढ़ना एक होंगे सिरे चाड़ना, जेड़ा आएगा सिरे चाड़ना होंगे काम नू कंप्लीट करना, सिरे चाड़ना मतलब काम नू खत्म कर दो कंप्लीट कर दो, एक होंगे सिर चढ़ना मच्छरना। कई बार आप देखते ना कई बार कोई बच्चे बड़े शरारती जो होंगे है गल नहीं सुनते, क्यों होंगे माता पिता के सिर ती, क्योंकि उन्होंने पेरेंट्स है उन्होंने ज्यादा शह दी होंगी, पेरेंट्स जो कि उन्होंने कभी भी उन्होंने डांटिया नहीं हुंदा, उन्हां दी गलत गल ते उन्होंने डांटते नहीं है, टोकते नहीं है, ये चीज़ गलत है बेटा ये नहीं करना चाहिए, तू क्लास विच बैठा है ये क्लास विच बैठ के तुहानू शरारतां नहीं करनियां चाहीदियां। सिर चढ़ना मतलब मच्छरना, सिर चढ़ना मच्छरना, ज्यादा शरारतां करनियां,
ठीक है, कुछ बच्चे अपने माता पिता के सिर से ही चढ़ जाते, माता पिता के करके ही सिर चढ़ते हैं। नैक्सट है सिर होना, किसी भैड़े के मगर पै जाना, किसी गलत के मगर पै जाना। सिर सिर होना, सिर होना मतलब किसी भैड़े के मगर पै जाना, सिर होना किसी भैड़े के मगर पै जाना, किसी भैड़े के मगर पै जाना। जिवें जिथे ईमानदार बंदे नू आदर सत्कार बनता है उत्थे रिश्वतखोर दे सिर होना चाहिदा है, किसी भैड़े दे भाव कि गलत खिलाफ दे गल जिहड़े कि मगर पैना भी सानूं गलत काम रोकना चाहिदा है, ये नहीं होना चाहिदा। नैक्सट है सिर खुरकन की वेल ना होना, बहुत रुझे होना, बहुत बिजी होना, किसी काम दे बहुत बिजी होना, सिर खुरकन की वेल ना होना, किसी काम दे विच बहुत ज्यादा रुझे होना, बहुत ज्यादा बिजी होना। ठीक है, कुछ ही दिनों दे विच मेरी भैन या भरा का विआह है, इसलिए मेरे माता जी उन्होंने तैयारियां दे विच की हन, उन्होंने सिर खुरकन की फेल नहीं है। ठीक है, किसी काम दे विच रुझे होना, सिर खुरकन की वेल ना होना, किसी काम दे विच रुझे होना। नैक्सट है सिर गिटिया विच देना, सिर गिटिया विच देना, गिटे आपां कहिंदे पैरां नीचे पैर दी अड्डियां नूं, सिर गिटिया ही देना कि सिर गिटिया ही देना शर्मिंदगी उठानी, सिर गिटिया ही देना शर्मिंदगी उठाउनी, सिर गिटिया ही देना शर्मिंदगी उठाउनी। ठीक है, जदों चोर चोरी करदा फड़िया गया तां उसने अपना सिर गिटिया भी दे दिता। नैक्सट है सिर ते पैणी, मुसीबत आ जानी, सिर ते पैणी मुसीबत आ जानी, मुसीबत आ जानी, सिर ते पैणी मुसीबत आ जानी, सिर ते पैणी मुसीबत आ जानी। नैक्सट है सिर देना, जान की कुर्बानी देनी, अपना सिर देना जान की कुर्बानी देना, सिर देना जान की कुर्बानी देना। देश भगत हमेशा देश वास्ते अपना सिर दे देंदे हन। ठीक है, देश भगत हमेशा देश वास्ते अपना सिर दे देंदे हन। नैक्सट है सिर ना पैर होना, आप कहते किसी गल का सिर ना पैर है भाव बिल्कुल झूठा, पता है इंसान हमेशा ही झूठा बोलता है। कई बार कोई बच्चा कहता नहीं नहीं मैडम मैं तो अपनी नोटबुक सेंड की सी, होलीडे होमवर्क भी सेंड किया सी, ठीक है मेरा नैटवर्क स्लो सी, मतलब कई बच्चे ने सिर ना पैर होना निरा झूठा, सिर ना पैर होना निरा झूठा। ठीक है, निरा झूठा जो इंसान हमेशा ही झूठ बोले। नेक्स्ट है सिर फिरना, पागल हो जाना, सिर फिरना पागल होना, सिर फेरना होंगे ना करनी, सिर फेरना ना करनी एक होंगे सिर फिरना, फेरना नहीं फिरना, ध्यान सिर फिरना पागल हो जाना, सिर फिरना पागल होना। ठीक है, उस दाता सिर फिर गया है जेड़ा नशे नशिया दे मगर पै गया है या नशे करन लग गया है, या उस दाता सिर फिर गया है जेड़ा अपने माता पिता दे नाल लड़ाई कर रहा है, उन्होंने गलत ढंग नाल बोल रहा है। नेक्स्ट है सिर मरना, सिर मर देना, विगड़े काम किसी के मत्थे लाना, भाव कि काम खराब हो गया कि कहना इन्ने खराब किया मैं नहीं किया, खराब हो गया अपने को खराब होया, पर किसी को कहना कि तू खराब किया है, दूसरे ने खराब किया है। सिर मरना विगड़िया काम दूसरे ते लाना, ठीक है, विगड़िया काम, विगड़िया काम दूसरे दे मत्थे लाना, दूसरे दे मत्थे लाना, सिर मरना दूसरा काम बिगड़िया काम, गलत काम हो गया उन्हें दूजे दे मत्थे चाड़ दिता। ठीक है, जो ठीक है ड्रॉइंग कर रहा सी या कोई तस्वीर बना रहा सी तो उसने खराब बनाई थी, अध्यापक साहब ने उसने की क्या कि ये काम इसने किया है। नेक्स्ट है सिर मत्थे मनना, खुशी नाल किसी गल नू मनना, सिर मत्थे मनना खुशी नाल मनना,
सिर मत्थे मनना, खुशी नाल मनना। हुण कई बारी कुछ बच्चे जिहड़े कि अध्यापक दी गई हुई गल नूं बड़ा सिर मत्थे मनदे हन, खुशी खुशी मनदे हन ना कि हाँ मैम असीं उह कम करांगे। ठीक है, कुछ बच्चे इन्ने चंगे हुंदे हन उह वड्डियां दी कई हुई हर गल नूं सिर मत्थे मनदे हन या खिड़े मत्थे मनदे हन। नैक्सट है सिर मुनना, सिर मुनना मुनना मतलब वाल उतारने, सिर मुनना, सिर मुनना ठगना, सिर मुनना ठगना, ठग लेना, सिर मुनना ठगना। ठीक है, कुछ लोग पंडितां दीआं गल्लां दे विच आ गए या अंध विश्वासां दे विच फस के ठीक है अपना सिर मुना लैंदे हन। कुछ लोग अंध विश्वासां विच फस गए अपना सिर की करदे हन मुनवा लैंदे हन। 20 क्लीयर है बेटा सारे नूं मुहावरे? यस क्लीयर है बेटा सारे नूं 20 मुहावरे? ये तुसीं अपनी फिया नोटबुक दे विच तुसीं इहनां दे अर्थ लिखने है, मुहावरा भी लिखना है ते अर्थ भी लिखना है। ओके ग्रामर पार्ट दे विच सुनाओगे मैनूं कोई मुहावरा? अच्छा बेटा चलो सुनाओ बेटा। सब तो पहला कल मैं फर्स्ट 5 मिनट मुहावरे सुनांगी, उस तो बाद आपां नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करांगे बस कंडक्टर कहानी। ठीक है कहानी कल स्टार्ट करांगे बस कंडक्टर, पहला फर्स्ट 5 मिनट आपां मुहावरे सुनने हैं। ठीक है अच्छी तरह रिवाइज जरूर कर लेना। तो प्लीज बेटा जिन्हां ने होलीडे होमवर्क नहीं सेंड किया सेंड करो, मार्क्स लगने हैं। ओके बेटा, ओके बेटा, बाय बेटा।